हर गम ने गुजारे रात दिन अपने इसी उम्मीद पर गम ने الحمد لله الحمد لله رب العالمين والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم شعبان شهري ورمضان شهر اللہ میرے پیارے اسلامی بھائیوں مجھ سے قبل آپ نے مولانا دل محمد صاحب کا بیان سماعت کیا اس سے پہلے ساتھی محترم محمد زیاد مصطفیٰ صاحب سے بہت ہی اچھی نعت آپ نے سماعت کی پانچ دس منٹوں کے لیے میں بھی آپ کی بارگاہ میں کچھ معروضات دے کر کے حاضر خدمت آ گیا ہوں یقین کرتا ہوں کہ آپ باغور سماعت فرمائیں گے اور جو بات لائق عمل ہو عمل کرنے والا ہو اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی کریں گے بولیے انشاءاللہ آئیے بغیر کسی تاخیر کے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں درود پاک پڑھتے ہیں اللہ صلی اللہ سیدنا شفیعنا حبیبنا طبیبنا وطبیب قلوبنا وشفاء صدورنا بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ وعلی علیکہ واصحابک یا حبیب اللہ بہت خوش نصیب ہے آپ حضرات کہ آپ نے اپنے محلے کے اندر یہ عظیم الشان جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اے مالک مولا اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے اس محفل میں قبول فرما آمین میں نے ابھی ابھی جو آیت کریمہ عظیمہ تجب اللہ میرا کا تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اللہ تعالیٰ نے کرام پاک میں ارشاد فرمایا قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله جس کا ترجمہ سماعت کیجیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب آپ اعلان کر دیجئے اے محبوب آپ کہہ دیجئے ان كنتم تحبون الله فاتبعوني کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے راضی ہو جائے اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے خوش ہو جائے تمہارا ارمان ہے تمہاری آرزو ہے کہ اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو جائے اب اس جگہ میں آپ سے بات پوچھنا چاہتا ہوں کس کے دل میں کس کے دل کے اندر یہ ارمان نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے ہماری بات چھوڑیے انبیاء کرام کی فرشتوں کو الٹائیے کتابوں کا مطالعہ کیجیے تو کتابوں میں یہی لکھا ہے کہ جتنے نبی کریم جتنے بھی رسولان احسان تشریف لائے سبوں کی یہی آرزو تھی کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے ہم نے بھی سنا کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے اب یہاں پر ایک سوال ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیسے راضی ہو جائے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا طریقہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کس انداز سے راضی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کس کام سے راضی ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہی نے خود فرمایا فاتبعونی میرے محبوب کی اتباع کرو میں راضی ہو جاؤں گا سبحان اللہ اس آیت مقدسہ سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے غور کیجیے اللہ عز و جل کی رضا حاصل کرتا ہے اس کے نبی کی اتباع کرنا سبحان اللہ
अल्लाह ताला को खुश करता है उसके नबी की सुन्नतों पे अमल करना होगा। जब हम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे, उसके फरमान पे, उसकी शरीयत पे अमल करने लग जाएंगे तो अल्लाह ताला कलामे पाक में इरशाद फरमाता है, युहिब्बुकुमुल्लाह, जब तुम ये तमाम चीजें कर लोगे, नबी से मोहब्बत करोगे, नबी की सुन्नतों पे चलोगे, नबी की शरीयतों पे चलोगे, नबी के अफ़आल के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारोगे, नबी के अक़वाल के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारोगे, इसका फायदा ये होगा कि मैं तुझसे राज़ी हूँ। मेरे प्यारे सुन्नत भाई जी, तो हमें भी चाहिए कि हम वही काम करें जिससे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी हो जाए। अभी मैंने एक हदीस पाक पढ़ी है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शाबान शहर, जिसका मफ़हूम मतलब यह है शाबान मेरा महीना है, रमज़ान शहर अल्लाह, और रमज़ान मुबारक अल्लाह का महीना है। जब मेरे नबी ने कहा कि ये शाबान मेरा महीना है, ये शाबान मेरा महीना है, तो जो नबी शाबान को अपना महीना कहे, हम गुलामों को चाहिए शाबान की तासीर करें, हम गुलामों को चाहिए शाबान की बरकतें लूटे, हम गुलामों को चाहिए शाबान में सारे सवाब करवाए, इसलिए कि मेरे नबी ने शाबान को अपना महीना कहा। तो हमें चाहिए कि शाबान मुबारक, शाबान मुबारक की तासीर करें और नबी की सुन्नत पे चले। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान की 15वीं रात हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है, वो फरमाती है कि जब शाबान की 15वीं रात होती थी, यानी कि आज की रात, तो मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी जो कब्रस्तान है वहां तशरीफ ले जाया करते थे। शाबान की 15वीं तारीख को मेरे नबी घर में आराम नहीं फरमाते, मेरे नबी बिस्तर राहत पे आराम नहीं फरमाते, बल्कि वो नबी है जिसके सदके में अल्लाह ने पूरी कायनात को वजूद बख्शा। ये वो नबी है जिसके सदके में हम और आप आए, वो नबी का मामूल था जैसे 15वें शाबान मुअज्जम की रात आती तो मेरे नबी कब्रिस्तान को तशरीफ ले जाते हैं। जाने के बाद क्या होता, जो रिश्तेदार होते, जो अहलो आयाल होते, जो मोहल्ले के हजरात होते, जो मोमिन बंदा होते, उसके लिए साले सवाब करते हैं। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि 15वें शब को मैं हुजूर को ढूंढती, तलाश करती, लेकिन हुजूर अपने मोहल्ले में नजर नहीं आते, हुजूर अपने मोहल्ले में नहीं मिलते। फिर मैं तलाश करती करती कब्रस्तान के पास जाती, तो कब्रस्तान के पास जाने के बाद ये देखती कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में तशरीफ रखते हैं। सुभान अल्लाह। तो हमें भी चाहिए जो हमारे रिश्तेदार चले गए, जो हमारे रिश्तेदार जा चुके हैं, हम तो हफ्ता में नहीं मुलाकात करते उनसे, साल ही में एक मरतबा मुलाकात करते हैं, वो भी आज ही की तारीख में मुलाकात करते हैं, नहीं हमें चाहिए हफ्ते में एक दिन मुलाकात करने की। अब आप कहेंगे वो तो मर गया है, मुलाकात कैसे करेंगे, मुलाकात तो जिंदा से किया जाता है, जिससे हम कलाम कर सके उससे मुलाकात किया जा सकता है, तो जो मर गया है उससे हम कैसे मुलाकात करेंगे, वो हमारे गुस्सा को कैसे समाप्त करेगा, उसको हम कैसे फायदा पहुंचा सकते हैं। सुनिए मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा मर जाता है, जब बंदा की वफात हो जाती है, तो बंदा का आमाल का सिलसिला मुनक्ते हो जाता है, लेकिन तीन सिलसिला अभी भी बाकी रहता है। इंसान मर गया, यह हदीस सुनिए और इस पे अमल करने की कोशिश कीजिएगा, आप जिंदा रहेंगे या मर जाएंगे फिर भी आपके लिए साले सवाब का सदका, यानी कि सदका जारिया होना शुरू हो जाएगा। मेरे नबी फरमाते हैं कि जब बंदा मर जाता है,
जब बंदा की वफात हो जाता है तो उसके जो आमाल का सिलसिला होता है कि बंदा जिंदा है और नेक आमाल किया तो सवाब मिलेगा, गुनाह किया और गुनाह किया तो आजाद मिलेगा, लेकिन जब बंदा मर जाता है तो उसका जो नामा आमाल होता है वो बंद हो जाता है। लेकिन मेरे नबी आगे फरमाते हैं, लेकिन तीन आमाल ऐसे हैं कि बंदा जिंदा रहे या मर जाए फिर भी उसका नामा आमाल चलता रहे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब हमारे दिल में ये तड़प होनी चाहिए, ये शौक होना चाहिए, ये जज्बा होना चाहिए कि हम वो तीन आमाल सुने कि मेरे नबी फरमा रहे हैं बंदा मर जाए फिर भी उसका नामा आमाल का सिलसिला खत्म नहीं होता। तीन आमाल ऐसे हैं कि बंदा अगर जिंदगी में कर लिया है अब मर गया फिर भी उसके नामा आमाल का वो सिलसिला बंद नहीं होगा। तो हमें जस्तजू होनी चाहिए, हमें गौर फिक्र करना चाहिए, हमें उस बात की तरफ माइल होना चाहिए कि नबी ने आखिर वो तीन बातें क्या बताई कि बंदा मर भी जाए और नामा आमाल का सिलसिला बंद भी ना हो। जबकि यह होता तो ये है कि बंदा जब मर जाता है तो नामा आमाल का सिलसिला बंद हो जाता है, लेकिन नबी फरमा रहे हैं कि तीन आमाल का सिलसिला जारी रहता है। सुनिए, एक नंबर जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सदकाए जारिया है। सदकाए जारिया किसे कहते हैं अपने मफहूम में आपको मैं समझाता हूं। आप जिंदा हैं, अपनी जिंदगी में मस्जिद में दो लाइटें लगा दी, आप अभी जिंदा हैं, अपनी जिंदगी में मस्जिद में पंखे लगवा दिए, आप जिंदा हैं, अपनी जिंदगी में किसी गरीब बेटी की शादी करवा दी या किसी मुसलमान को चंदा दे दिए या किसी मस्जिद में किताबें दे दी या किसी उलमा को आलिम बनने के लिए पैसा दे दिया या किसी तालिबे इल्म को पढ़ने के लिए किताब दे दी, अब वो तालिबे इल्म या वो उलमा जिनको आपने जिनकी पढ़ाई की खातिर आपने अपना रुपया लगाया है या वो मस्जिद जिस मस्जिद में आपने अपनी कीमत से पंखा लगवाए हैं या वो लाइटें जिसको आपने अपनी कीमत से लाइट मस्जिद में लगवाई है, जब तक लोग उससे फायदा करते रहेंगे आपको सवाब मिलता रहेगा। अगर जाप कब्र में चले जाए, मिसाल के तौर पे आपने आज मस्जिद के दो पंखे लगवा दिए, लगवाने के बाद दो चार घंटों के बाद आप मर गए, लेकिन आपने जो काम किया अभी वो बाकी है। अब मुअज्जिन अजान देते हैं, मुक्तदी आए मस्जिद में, गर्मी का मौसम है, उन्होंने चाहा कि हम गर्मी की शिद्दत में नमाज कैसे पढ़ेंगे। अब उन्होंने वो पंखा ओपन किया जिनको आपने अपनी कीमत से लगाया है, लेकिन आप कहां है, कब्र के अंदर है। जैसे ही वो मुक्तदी वो पंखा ऑन करता है और उससे फायदा हासिल करने लगता है, इस्तेफादा करने लगता है, जब तक वो मुक्तदी उससे फायदा हासिल करते रहेंगे आपको सवाब मिलता रहेगा। हम क्यों ऐसा समझते ना, हम क्यों ना ऐसा काम करें जो काम करने के बाद दुनिया आखिरत कब्र में हमें फायदा दे, वो काम क्यों ना करें। सुनिए, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी वजह बताते हैं, यानी कि दूसरा आमाल बताते हैं। अगर किसी ने किताब लिख दिया अपने इल्म के जरिए किसी और को फायदा पहुंचाया, मिसाल के तौर पे एक आलिम साहब है, उन्होंने कई शागिर्दें पैदा कर दी, कई किताबें तसनीफ कर दिया, कई किताबें लिख दी, अब जितने लोग उस किताब से फायदा हासिल करेंगे या जितने उनके शागिर्द हैं, जितने शागिर्द दूसरों को पढ़ाएंगे, सबका सवाब उस्ताद को मिलेगा। सुभान अल्लाह, सबका सवाब उस किताब लिखने वाले को मिलेंगे। तो हमें भी चाहिए इल्म हासिल करने और इल्म हासिल करने के बाद दूसरों तक पहुंचाएं कि अगर हम मर भी जाए तो हमारे नामे आमाल का सिलसिला बंद रहे। दो बातें हो गई, एक सदकाए जारिया,
दूसरा नाफाइल यानी कि वो इल्म जिसकी वजह से जिससे दूसरे को फायदा हासिल हो, तीसरे में जो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तीसरा अमल है सालेह लड़का, यानी कि नेक लड़का। मिसाल के तौर पे कोई किसी का बेटा आलिम है, हाफिज है, अपने बच्चे को आलिम बना दिया, हाफिज बना दिया, अब उसका माँ या उसको उसके या उसका वालिदैन में से कोई इंतकाल कर जाए, मर जाए, अब देखिए जिस वालिदैन ने अपने बेटे को आलिम बनाया, जिस वालिदैन ने अपने बेटे को हाफिज बनाया, जिस वालिदैन ने अपने बेटे को कारी बनाया, वालिदैन तो मर गए, बेटा जिंदा है। जब तक बेटे जब जब बेटा अल्लाह का अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तस्बीह पढ़ेगा, जब तक बच्चा अल्लाह ताला को याद करेगा, जब तक बच्चा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ेगा, सवाब उसको भी मिलेगा, उसके वालिदैन को भी मिलेगा। सुभान अल्लाह। ये दीन का सदका जारिया क्या है, आसान काम है। हम तो पैसे ऐसे उड़ा देते हैं जैसे कुछ है ही नहीं, हम पैसे ऐसे ही उड़ा देते हैं, लेकिन कभी हमने सोचा कि चलो किसी की मदद कर देते हैं, किसी तालिब इल्म को किताब खरीद देते हैं, जो गरीब बच्चे हैं उसके पढ़ाई में अपना पैसा लुटा देते हैं। नहीं सोचा, क्यों? हदीस मालूम नहीं थी कि अल्लाह के नबी ने फरमाया सदका जारिया करो, मरने के बाद भी तुम्हें काम आने वाला है। तो हम आसमान करिए, हम आज ये हदीस पाक सुन लिए, नियत बनाइए, इसलिए इस्लाम में नियत बहुत ही अहम किरदार रखता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया नियतुल मुमिनीन सैयदुल मुमिनीन। और एक और हदीस पाक है इन्नमल आमालु बिन्नियात, दोनों का मफहूम एक ही है कि मुसलमानों की नियत उसके अमल से बेहतर होता है। मिसाल के तौर पे आपको समझाने के लिए एक मिसाल पेश कर रहा हूं। आपने अभी नियत बनाई, इंशाअल्लाह कल हम कुरान शरीफ लेकर के किसी गरीब को दे देंगे। नियत बनाई, याद रखिए, बहुत ही बड़ा अच्छा बात मैं बयान करने लग गया हूं। अभी आपने नियत बनाई, अभी आपने किताबें नहीं खरीदी, अभी आपने किसी को पैसा नहीं दिया, बस आपने अभी नियत की इंशाअल्लाह कल मैं किसी गरीब बच्चे को कुछ किताबें दे दूंगा, या कल मैं किसी गरीब इस्लामी बहन की शादी करवा दूंगा। नियत की आपने, जैसे ही आपने नियत की, सवाब मिलना शुरू हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब नहीं सुभान अल्लाह बोलेंगे तो कब? सुभान अल्लाह। आपने अभी पैसा खर्च नहीं किया है, आपने किताब खरीद करके बच्चे को नहीं दी, बस आपने सिर्फ नियत की कि मैं इंशाअल्लाह कल किताब खरीद करके बच्चे को देने वाला हूँ, या किसी गरीब बेटी की शादी करवाऊंगा। कुर्बान चाहिए मजहब इस्लाम के कवानीन पे, कि मजहब इस्लाम में ये है कि जैसे बंदा कोई अच्छी नियत करता है, अगर जो उस पे काम नहीं करता, जैसे ही नियत किया सवाब मिलना शुरू हो जाता है। अब एक और सवाल होता है कि कोई बंदा बुरे काम का नियत कर ले, मिसाल के तौर पे नियत ये करे कल मैं अपने भाई को कत्ल कर दूंगा, कत्ल ना करे, नियत करे से, या ये नियत कर ले कल मैं चोरी करूंगा, या ये नियत कर ले कल मैं सेना करूंगा, या ये नियत कर ले कल मैं चुगली करने वाला हूँ, झूठ बोलने वाला हूँ, तो देखिए इस्लाम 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 है। जैसे ही बंदा बुरे काम की नियत करता है तो फरिश्ते लिखने जाते हैं कि इन्होंने बुरे काम की नियत की, उसको ना लिखते हैं। अल्लाह ताला कहता है खबरदार, अभी बंदा ने नियत ही किया है, जब बंदा बुरा काम कर ले तो लिखना, लेकिन अच्छी नियत कैसा नहीं, जैसे ही बंदा अच्छी नियत करता है अल्लाह ताला फरमाता है लिखो, मेरे बंदे ने अच्छी नियत किया। तो हमें भी चाहिए हर काम से पहले अच्छी अच्छी नियत करें। आपने कभी ये सोचा है कि खाना इबादत है? खाना इबादत है, आपको ये सुनते आ रहे नमाज पढ़ना इबादत है, रोजा रखना इबादत है, खाना कब इबादत हो गया? सुनिए, नियत बदली इबादत हो गया। मसलन आपने खाना खाने से पहले ये नियत कर ली कि या अल्लाह तेरी दी हुई तौफीक से
तेरे दी हुई रिस्क से मैं खाना इसलिए खा रहा हूँ कि ताकि ये खाने की वजह से मेरे दिल में मेरे बदन में कुवत पैदा हो जाएगा, मैं मजबूत हो जाऊंगा, तो तेरी बारगाह में लंबी लंबी सजदा करूंगा, तेरी बारगाह में लंबी लंबी सजदा करके रोऊंगा। अगर आपने खाने के वक्त ये नियत बना लिया तो खाना खाना आपको इबादत में शुमार कर देगा। नियत बदलिए, स्वाद बदलता है। नियत बदलिए, स्वाद में इजाफा होता है। तो हमें भी चाहिए हर काम से पहले नियत कर ले, अच्छी अच्छी नियत करेंगे, जितना अच्छा आपका नियत होगा उतना ही ज्यादा सवाब मिलेगा। तो मेरे प्यारे इस्लाम भाई, हमें भी चाहिए हर काम से पहले नियत कर ले। नियत इस्लाम में बहुत ही अहम किरदार अदा करता है। अगर नियत हुई तो आपका वो अमल लायक कबूल होगा, और अगर नियत नहीं तो वो अमल लायक कबूल नहीं होता है। तो अभी मैं शाबान मुअज्जम के मुताबिक अर्ज कर रहा था कि मेरे नबी ने फरमाया शाबान मेरा महीना है। आखिरी बात शाबान के मुताबिक समाप्त कीजिए, अपने गुफ्तगू में खत्म कर दूंगा। आखिरी बात यह है कि जिस तरीके से नामा अमाल का तस्करा चल रहा था, कि नामा अमाल वो होता है जिसमें फरिश्ते हमारे अच्छे करतूत बुरे करतूत लिखते हैं। ये सिर्फ एक साल तक एक नामा अमाल होता है, एक साल के बाद वो नामा अमाल बंद करके नया नामा अमाल शुरू किया जाता है। अब आप पूछिए कि वो किस महीने में तब्दील की जाती है, वो नामा अमाल कब तब्दील किया जाता है, एक से दूसरे की तरफ तबादला कब होता है। मैं अर्ज करता हूं आज ही की तारीख है, सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे इस्लाम भाइयों, हम खुशनसीब हैं कि जब फरिश्ते हमारे नामा अमाल को बंद कर रहे होंगे तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बैठे हैं। और नियत कीजिए, नियत इंशाअल्लाह अल्लाह ने जिंदगी बख्शी तो कल रोजा रखेंगे, इंशाअल्लाह रोजा रखेंगे, इसलिए कि अल्लाह को भी राजी करना है। और जब अल्लाह फरमाएगा लो इस बंदे का नामा अमाल लो आज से लिखना शुरू कर दो तो फरिश्ते सबसे पहले नामा अमाल में ये लिखे कि ये अल्लाह के बंदे आज रोजे से, यानी हमारा जो नामा अमाल बंद हो तो हम जिक्र मुस्तफा में बैठे हो, और जब हमारा नामा अमाल ओपन हो रहा हो, शुरू हो रहा हो, तो हम रोजे की हालत इंशाअल्लाह नियत कीजिए कि रोजे से रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि या अल्लाह अज़्ज़ोजल, अभी जितने भी बयानात हुए मौला करीम अज़्ज़ोजल, इसके जो भी लायक अमल गुफ्तगू है, लायक अमल बात है मौला, सबसे पहले मुझे और बाकी तमाम सामईन हाज़रीन को अमल करने की तौफीक व रफ़ीक अता फरमा। एक करीम अज़्ज़ोजल तुझसे गर्म जुमी भी मौला, तुझसे रहम जुमी भी मौला, हमने तेरे नबी के नाम पे महफिल मिलाद का इनाकात किया मौला, हमसे कई जगह लर्जिशें हो गई होगी, तू बेहतर जानने वाला है मौला, हमसे कई जगह गलती हो गई होगी, हम बेख्याली की हालत में कुछ पक दिए होंगे, हमें इसका तसव्वुर भी नहीं हुआ होगा। करीब रब तू खूब जानने वाला है मौला, हम सबों की सारी खताओं को माफ करवा दे मौला करीम। आज का आना, हम लोग का यहाँ बैठना, हम लोगों का महफिल मिलाद सुनना सुनाना मौला, अपनी बारगाह में कबूल कर ले मौला। मौला करीम अपने फजल व एहसान से इस महफिल पाक को कामयाबी के सर से नवाज दे मौला। मौला करीम जितने भी हाजरीन आए मौला, इनमें कोई परेशानी परेशान हाल है मौला, उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे मौला। जिनकी बच्चियों की शादी नहीं हो रही है, शादी का मसला तेजी से फैल रहा है, कई कई हमारी इस्लामी बहन गुरबत की वजह से घर में सिसक सिसक कर रो रही है, उनके वालिदैन गरीब है, कहीं से शादी कर सकते हैं। आप अपने पड़ोसियों के हुकूक को अदा करते रहे, हो सकता है कि आपके पड़ोसी ऐसे हो जो रात को खाना नहीं मिलता हो, रात को भूखे सो जाते हैं, और हम बिरयानी पे बिरयानी तोड़ रहे हैं, अपने पड़ोसियों का भी हक अदा करते रहे।
और अपने इस्लामी भाई का हक अदा करें। इसलिए हुकूकुल्लाह तो अल्लाह के साथ है, अल्लाह के साथ आपका मामला होगा, लेकिन हुकूकुल्लाह में जब आप गिरफ्तार हो जाएंगे तो फिर आपका मामला और हमारा मामला सख्त हो जाएगा। इसलिए आप अपने रहने वालों, अपने साथ अपने मोहल्ले वालों के हालात की जायजा लीजिए कि क्या कोई हमारे मोहल्ले में ऐसा तो नहीं जो यकीनन गरीब है, उसके यहाँ खाने के लिए कोई सामान नहीं, तो दिल खोल करके मदद कीजिए, दिल खोल करके मदद कीजिए। आप उस गरीब इस्लामी भाई का मदद करेंगे, अल्लाह ताला आपका मदद करवाएगा। तो इस बात को याद रखिएगा और इस पे अमल करने की कोशिश कीजिएगा, इसलिए कि इस दौर में इस्लाम के मानने वाले बहुत तकलीफ में हैं, तर तर की ठोकरें खा रहे हैं, तर तर की ठोकरें खा रहे हैं। और वजह पूछिए तो एक ही वजह मुझे नजर आई, वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना इश्क मोहब्बत का रिश्ता दूर कर दिया। नबी ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन। तुमने से कोई भी उस वक्त तक मोमिन एक कामिल नहीं हो सकते जब तक कि वो सबसे ज्यादा मुझसे मोहब्बत न करे। सहाबाए किराम कितने बाअज़मत वाले थे, कितने गरीब थे, फिर भी सर फख्र से ऊंचा क्यों रहा? कभी उन्होंने जिल्लत की रुसवाई का मजा नहीं चखा। हम आज अमीर हैं फिर भी शरीरों खार है, क्यों? सहाबाए किराम का रिश्ता है मोहब्बत रसूल से इतना मजबूत था कि अगर सहाबाए किराम के जिस्म के टुकड़े कर दिया जाता, हर टुकड़े से लब्बैक या रसूलल्लाह की सदा आती। लेकिन हमारा हाल कुछ और है, इसलिए हम दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। अभी भी मैं अर्ज करूंगा कि अगर आप नबी से रिश्ता मोहब्बत मजबूत कर लेंगे, दुनिया आपकी कदम चुनेगी, दुनिया आपके पीछे रहेगी। लेकिन जैसे ही आप नबी से अपनी मोहब्बत का रिश्ता तोड़ देंगे, दुनिया भी आपको छोड़ देगी और फिर आखिर में जो मामला होता है वो तो होना ही है। मेरे प्यारे सहन भाइयों, इतने ही चंद जुमलों के साथ मैं अपने गुफ्तगू खत्म करने जा रहा हूँ। अल्लाह अज़्ज़ल की बारगाह में दुआ है, मौला करीम अज़्ज़ल हमारे तमाम लज्जिशों को माफ फरमा और तमाम खुदाओं को माफ फरमा, और मेरे बोलने में किस तरह की खामी हो गई मौला अपने हबीब के सबके माफ फरमा। आइए हम मौला मिल करके तौबा पढ़ते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन वा ज़ुनूबिन।